गारमेंट स्टीमर को घर में कई बेहतरीन तरीकों से इस्तेमाल किया जा सकता है। इस स्टीमर को मैं करीब 3 साल से यूज़ कर रही हूँ। इस स्टीमर के क्या क्या यूज़ है, सभी के लिए ये प्रोडक्ट बेस्ट है कि नहीं, इसे किसे लेना चाहिए और किसे नहीं, जिसके बारे में आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो में आखिर तक बने रहिएगा। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लेना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं हैंडहेल्ड गारमेंट और फेशियल स्टीमर के बारे में। हेलो एवरीवन, मैं हूं कीर्ति। वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आपको इस प्रोडक्ट का ऑनेस्ट रिव्यू दूंगी। चलिए अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। आयरन के बिना कपड़ों की रिंकल्स दूर करने में, फेशियल केयर के लिए, स्टीम लेने के लिए इस स्टीमर का आसानी से यूज कर सकते हैं। स्टीमर के साथ ये एक नोजल ब्रश मिल जाता है। इसे जब चाहे लगा सकते हैं और निकाल भी सकते हैं। साथ ही ये है यूजर मैनुअल। सारे पार्ट्स एक्सप्लेन किए गए हैं और साथ ही और जानकारी भी इस यूजर मैनुअल से मिल जाएगी। नोजल ब्रश का जब यूज करना है तो इसे इस तरह से लगाना होता है। ये सेफ्टी वाल्व है जिसे खोलकर यहाँ से पानी डालना होता है। साथ ही मेजरिंग कप भी मिल जाता है। हैंडहेल्ड गारमेंट और फेशियल स्टीमर की बॉडी अच्छे प्लास्टिक से बनी हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। इस बटन को प्रेस करने से स्टीमिंग प्रोसेस स्टार्ट होता है। यह है इसकी पावर केबल जो काफी लंबी है और जिसके साथ लगा हुआ है प्लग। यह है वाटर टैंक जिसकी 300 ml लार्ज कैपेसिटी है। और ये है डिस्प्ले लाइट जिससे स्टीमर ऑन है ये समझ में आता है। देखिए, पावर प्लग लगाने के बाद बटन प्रेस करने से ये रेड लाइट ब्लिंक होती रहती है। चलिए अब पानी भर के दिखाती हूँ। डिस्टिल वाटर का यूज करने से प्रोडक्ट लॉन्ग लास्टिंग चलता है। वाटर टैंक के ऊपर मैक्सिमम और मिनिमम लिखा हुआ है, तो हमेशा ध्यान रखना है कि मैक्सिमम के नीचे पानी डालना है ताकि ड्रॉपिंग इश्यूज नहीं होते हैं। बटन को टाइटली बंद करना है। लूज बंद करेंगे तो जो स्टीम निकलेगी वो उस जगह से भी निकलने लगती है। चलिए चेक करते हैं स्टीम कितने टाइम में आना शुरू हो जाती है। बीस सेकंड में ही स्टीम अच्छी तरह से आना स्टार्ट हो गई है। ये स्टीमर मल्टी कलर में आते हैं। चलिए देख लेते हैं इस स्टीमर का यूज कैसे करते हैं। आप इस स्टीमर से क्लॉथ आयरन भी कर सकते हैं। ब्रश नोजल से ही स्टीम आयरनिंग करनी है। कम बजट में ये बहुत ही अच्छा फीचर दिया गया है जो कि मुझे बहुत ही पसंद आया। जब मैं बहुत ही जल्दी में होती हूँ तब मैं स्टीम आयरनिंग हैंगर पे लगा के ही कर लेती हूँ। बहुत ही जल्दी से हो जाता है। अगर आप ट्रैवल करने वाले हो तो भी आप लेके जा सकते हैं क्योंकि ये हैंडी है। वैसे तो आयरन बहुत ही अच्छी तरह से हो जाता है, मगर वो आपके करने पर है कि आप इसे कितनी परफेक्ट तरीके से कर रहे हैं। स्टार्टिंग में दिक्कत आती है, मगर यूज करते करते आप बहुत ही अच्छी तरह से धीरे धीरे स्टीम आयरनिंग कर सकते हैं। अब बालों में स्टीम करके दिखाती हूँ। बहुत ही ध्यान से इसे स्टीम करना है। स्टीम डायरेक्टली फेस पे ना लगे, नहीं तो जल सकता है। अगर आपके घर में किसी और की स्टीम लेने में मदद ले तो बहुत ही अच्छा है।
अब फेस के ऊपर यूज करके दिखाती हूँ। फेस के ऊपर स्टीम लेने के लिए ब्रश नोजल को हटा देना है। फेस के लिए जो पानी लेंगे उसके अंदर कोई भी अरोमा ऑयल अपने फेस के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। अगर आपको कोल्ड कफ हुआ है तो आप भी स्टीम ले सकते हैं। फेस पर स्टीम लेते समय ध्यान रखना है कि थोड़ी दूरी से स्टीम ले। फास्ट और स्लो स्टीम मोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें बहुत ही अच्छे से स्टीम ले सकते हैं। फेस स्टीम के लिए भी मुझे ये बहुत ही अच्छा लगा स्टीमर। लॉन्ग लास्टिंग है कि नहीं ये प्रोडक्ट? अगर आप Amazon से बाय करेंगे तो वहाँ पे आप रिव्यू पढ़कर परचेज कर सकते हैं। इसमें कोई वारंटी नहीं होती है। नॉर्मली ये सही से चलता है। मुझे अभी तक कोई परेशानी नहीं हुई है। देखिए, ये एक ब्यूटी प्रोडक्ट है, कोई हायर ब्रांड नहीं है। ये आपको लोकल मार्केट में भी मिल जाएगा जहाँ पे पार्लर का सामान मिलता है। इसमें पानी 200 ml से भी थोड़ा कम ही भरना है, नहीं तो वाटर लीकिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। देखिए, ये कोई हाईली ब्रांडेड प्रोडक्ट नहीं है, मगर नॉर्मल यूज के लिए अच्छा है। हैंडी प्रोडक्ट है तो आप इसे बाय कर सकते हैं। स्टीमर को फास्ट और स्लो मोड पे रख सकते हैं। ब्रांड्स आपको अलग अलग मिल जाएंगे। ये 4-in-1 है। आप इससे कपड़ों को स्टीम दे सकते हैं, फेस स्टीम दे सकते हैं, बालों में स्टीम दे सकते हैं, मल्टीपल यूज कर सकते हैं। आप इसे बहुत तरीकों से यूज कर सकते हैं। बहुत अच्छा है। आपको फेशियल स्टीमर की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। इसे मैंने Amazon से अपनी लाइफ को इजी करने के लिए परचेस किया है। अगर आपको आज का ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।